ગાંધીનગર પોલીસે એક નવતર પ્રયોગ હાથ ધર્યો છે કદાચ આ પ્રયોગ પહેલી જ વાર રાજ્યમાં પ્રયોજાવા જઈ રહ્યો છે વાત એમ છે કે દીપાવલીના તહેવારોમાં ઘણા નાગરિકો સપરિવાર ફરવા જતા હોય છે ત્યારે ઘર અમે માલમત્તાની ચિંતા સ્વાભાવિક રીતે પરિવારજનોને હોય ગાંધીનગર પોલીસ હવે આવા પરિવારના ઘરની સુરક્ષાની જવાબદારી લઈ રહી છે જો તમે ગાંધીનગર રહેતા હો તો દીપાવલીમાં બહાર જવા ઈચ્છતા હો તો હવે નિશ્ચિંત થઈ પોલીસ કમિશનર રવિ તેજાની આ વાત સાંભળીએ અને ફટાફટ ટિકિટ બુક કરાવી લોક इसमें कोशिश यही है कि जो आ, अभी दिवाली की त्यौहार आ रहा है गांधीनगर जो है एम्प्लॉइज का शहर है वहाँ पे बहुत सारे एम्प्लॉयज जाओ जाते हैं घर उनका घर की सेफ्टी को और बढ़ाने के लिए हम एक प्रोजेक्ट सतर्क लेके आए इसमें हम ये कोशिश कर रहे हैं ह्यूमन डिटेक्शन मोशन सेंसर कैमरा जो की पुलिस को अप्रोच करेंगे गांव जाने वाले करके उनकी घर पे हम इंस्टॉल करवाएंगे हमारी हिसाब से हम करके कितना कैमरा जरूरी है एक दो या तीन घर के हिसाब से कैमरा लगवाएंगे इनका जो है सतत मॉनिटरिंग उनका फोन में भी होगा एंड हमको भी अगर वो लॉग इन शेयर करना चाहते हैं हम भी पुलिस यहाँ पे मॉनिटर करेंगे अगर कोई भी मूवमेंट होगा आदमी का उसमें तुरंत अलर्ट आएगा एंड अलर्ट के मिनट अंदर हमारा कंट्रोल रूम से जानकारी मिलने के तीन मिनट के अंदर गाड़ी वापस पहुंच जाएगी तो ये अभी हम दो तीन एजेंसीज को पुलिस के साथ टाइप करने की कोशिश कर रहे हैं नया प्रोजेक्ट है तो एक कैमरा के लिए वो एजेंसी अगर टेम्पररी बेसिस पे लगाना है हजार रुपये चार्ज करेंगे अगर परमानेंट लगाना है तो कैमरा का जो भी कॉस्टिंग है तीन चार हजार की कैमरा आती है एंड पंद्रह सौ दो हजार की मेमोरी कार्ड आती है उनका कॉस्ट लेके एजेंसी परमानेंट परमानेंटली इंस्टॉल करवाएगी आप मोनिटर अभी इक्कीस पुलिस स्टेशन को अच्छा फीडबैक आ रहा है तो ये परमानेंटली कंटिन्यू किया अभी तो कुछ अप्रोच आया अभी त्योहार घर जाना शुरू करेंगे तो अप्रोच आएंगे कभी हमने मीडिया में लिया तो और नेक्स्ट फ्यू डेज में डिमांड आएंगे